फैक्ट नंबर 1, दोस्तों टर्टोला नाम का मकड़ी दुनिया का ऐसा मकड़ी है जो 2 साल तक बिना भोजन किए हुए जीवित रह सकती है। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों एक कैटरपिलर के सिर पर 248 मांसपेशियां होती है। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों एक मगरमच्छ की आयु लगभग 100 साल होती है। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों एक लोमड़ी 30 मीटर दूर पे रखी चीजों की गंध को सूंघ सकती है। फैक्ट नंबर 5, घोड़ा एक ऐसा जानवर है जो खड़े खड़े सो सकता है। फैक्ट नंबर 6, दोस्तों एक ताकतवर से 35 से 40 फीट लंबी छलांग लगा सकती है। फैक्ट नंबर 7, दोस्तों एक ब्लू व्हेल का दिल 1 मिनट में 9 बार धड़कता है। फैक्ट नंबर 8, दोस्तों एक शेर की दहाड़ 7 से 8 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है। फैक्ट नंबर 9, दोस्तों एक हट्टी कट्टी लोमड़ी का वजन 14 पाउंड हो सकता है। फैक्ट नंबर 10, दोस्तों एक घोंघा का आँख एक बार खराब होने पर दूसरी बार आ जाती है।